अजीब चीज अगर आपको बीच पर दिखे तो इस पर गलती से भी पैर मत रखना। दरअसल एक दिन 20 साल के कॉलम हॉल छुट्टी मनाने के लिए समुद्र में गए हुए थे। तभी अचानक वो गलती से एक सी अर्चिन पर अपना पैर रख दिए। उन्होंने इस बात को हल्के में लेकर कहा कि ये तो बस मधुमक्खी के डंक मारने तो जैसा ही है, जल्दी ही ठीक हो जाएगा। और उन्होंने 3 कांटे अपने पैरों से निकालकर इस चीज को इग्नोर कर दिए कि ये उनके लिए कितना जानलेवा हो सकता है। और हुआ भी कुछ ऐसा। 3 हफ्ते बाद उन्हें पता चला कि सी अर्चिन के डंक मारने की वजह से उनके स्पाइन पर एक तरह का रेयर इन्फेक्शन हो गया है और उनके स्पाइन पर टेनिस बॉल से 2 गुना ज्यादा बड़ी मवाद भर गई है, जिससे कैलम मरते मरते बचे। लेकिन बचने के बाद भी उनकी पूरी बॉडी पैरालाइज हो गई और अब शायद ही वो दोबारा कभी चल पाएंगे।